क्या नाम है आपका? सुपर्णा ठाकुर। कहाँ से हैं आप? हम वेस्ट बंगाल वेस्ट पश्चिम बंगाल बंगाल से। में। हमारे पास ट्रीटमेंट लिया आपने, तो अब आपका कैसा है? आप काफ़ी अच्छा है। काफी अच्छा। कितने साल से परेशान थी आप? हम 4 साल हो गए। 4 साल से परेशान थी। तो कोई दिक्कत अब? नहीं, आप कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, एक बार पहले से बेटर है। चल के दिखाइए एक बार। चलिए एक बार आगे झुक के दिखाइए। किसी तरह की कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं। इनको जो है 3 साल से परेशान थी और बैक पेन था इनको, राइट साइड में नर्व कंप्रेस थी। तो अब कोई दिक्कत? नहीं, कोई दिक्कत है? उससे नहीं, आगे से बेटर है। जी जी बेटर है। तो देखिए हमारे पास अगर आप वीडियो देख रहे हो तो आप आएँ, बिल्कुल संतुष्ट, आप बिल्कुल भरोसा हो तब आप आएँ। देखिए इतनी दूर से आप आते हैं, यहाँ पे आने के बाद सोचते हैं कि ट्रीटमेंट कराए नहीं कराना, आप आइए हमारे पास और ट्रीटमेंट कराइए। और आपको फुल, अगर आप भरोसा फुल कॉन्फिडेंस से कहते हैं कि आराम जरूर मिलेगा हमारे पास। आप हमारा रिजल्ट देखिए और रिजल्ट देखने के बाद आप